दोस्तों कोई भी रूम के स्प्लिट एसी के इंडोर यूनिट की प्लेसमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होती है इन टर्म्स ऑफ कूलिंग, इन टर्म्स ऑफ एफिशिएंसी। रॉन्ग लोकेशन से एयर फ्लो ब्लॉक हो सकता है, रूम अनइवनली कूल होता है, करेक्ट प्लेसमेंट एफिशिएंसी और कंफर्ट इंप्रूव करती है। बट द फैक्ट इज रूम के कोई भी कॉर्नर में स्प्लिट एसी लगाना प्रैक्टिकल नहीं होता, आप कहीं पे भी नहीं लगा सकते, बहुत प्रॉब्लम्स होते हैं जगह के। तो ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के लिए प्रैक्टिकल सॉल्यूशन भी है मेरे पास। स्प्लिट एसी ऐसा सिलेक्ट करें जिसमें 3D एयर फ्लो हो, इवन कूलिंग दे, चाहे आपने एसी कहीं पे भी लगाया हो, एयर फ्लो पूरे रूम में मिले। और इसके लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बेस्ट ब्रांड का सक्सेसफुल मॉडल खरीदना है बस, जिसमें बेस्ट एयर फ्लो डिजाइन दी गई हो। इससे इलेक्ट्रिसिटी बिल भी बहुत कम आएगा। आई सजेस्ट कन्वर्टेबल स्प्लिट एसी खरीदे। बट यू डोंट वरी, मैंने आपके लिए कुछ स्प्लिट एसीज के बेस्ट सेलिंग मॉडल्स जिसमें हैवी डिस्काउंट, वारंटी, इंस्टॉलेशन और सर्विसेज है, वैसे सिलेक्ट करके ड्रॉप डाउन लिस्ट व्यू प्रोडक्ट्स में टैग किए फ्रॉम द बेस्ट सेलर्स। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और फुल लेंथ स्प्लिट एसी बाइंग गाइड के लिए नीचे रिलेटेड वीडियो पे क्लिक करें।